यहाँ सानवी का ट्रेन चल रहा है। सानवी एंजॉय कर रही है ट्रेन। क्या हो रहा है? ट्रेन ट्रेन ट्रेन। सानवी का अभी ट्रेन आया है फ्लिपकार्ट से। सानवी का ट्रेन चलते हुए। तो घुसाना नहीं है क्या? घुसाना नहीं है तो साइड साइड में लगाना है वो। देखो घड़ी का बैटरी खुला है तब जाकर के सानवी का ट्रेन चल रहा है। यहाँ बहुत मेहनत किए तब जाके चल रहा है। रिमोट पता नहीं चल रहा था, स्विच पता नहीं चल रहा था। छोटा सा दिया था एकदम ना बेटा।